પોલીસ સૂત્રોના મુજબ ઘટના સવારે શ્રમિક કામ પર જઈ રહ્યો હતો તે વખતે ઘટી અજાણ્યા સ્કોર્પિયો ચાલકે સ્ટોરિંગ પરથી કાબુ ગુમાવતા અકસ્માત સર્જાયો હતો જેના કારણે યુવકને ગંભીર ઈજા થઈ અને તાત્કાલિક હોસ્પિટલ લઈ જવામાં આવ્યા છતાં તેના પ્રાણ બચાવી શકાયા નહીં સુરત પોલીસે ઘટના સ્થળ નજીકના સીસીટીવી કેમેરામાં ફૂટેજનું નિરીક્ષણ શરૂ કર્યું પોલીસ અધિકારીઓના મતે ફૂટેજમાં સ્કોર્પિયો વાહન અને તેના નંબર પ્લેટની સ્પષ્ટ ઝાંખી મળી નથી છતાં ચાલકને શોધી કાઢવાના પ્રયાસો ચાલુ છે मेरा नाम सतीश है क्या हुआ? मेरा दोस्त मेरा भाई है उसका एक्सीडेंट हो गया है उसका नाम है राहुल राहुल सोनऊ ने हमने परसों के दिन जाके आ, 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 अर्जी दी है पुलिस वालों में पुलिस स्टेशन में जाके तो पुलिस वालों ने इतना ही जवाब दिया हमको कि भाई उसको ढूंढ रहे लेकिन कैमरे में पुलिस वाले ऐसा बता रहे कि कैमरे में वो आया ही नहीं गाड़ी वाला लेकिन हमारी एक्सीडेंट अपना दीप दर्शन स्कूल के पास अंबिका अंबिका गेट नंबर दो उसके सामने चार रस्ते पे हुआ है लेकिन स्कॉर्पियो वाला इतना फास्ट था सफ़ेद कलर की स्कॉर्पियो थी उसका गाड़ी नंबर था जी जे जीरो फाइव पंचावन सोलह हमारी यही मांग है पुलिस वालों से कि भाई सामने वाला जो भी हो उसको हाजिर कर हमारे पास हमारा पूरा समाज पूरा परिवार हमारा दुखी है बस यही मांग करते हम उसको फटाफट ढूंढो उसको हमारे सामने हाजिर करो तीन दिन से हो गए भाई हॉस्पिटल में पड़ा था आईसीओ में था आज डेट हो गई है लेकिन कोई इंक्वायरी हुआ नहीं अभी तक पुलिस वाले से यही मांग करते कि भाई उसको ढूंढो